आज हे रविवार उन्हाळा इकडे सुरू झालेला आहे आणि आम्हाला रविवार म्हणलं की व्हिडिओ काढायला तर काय चान्सेस पाहिजे असतो पण आज बदल असा आहे की आज सुशांत तुमच्याशी गप्पा मारणार आहे व्हिडिओमधून आणि मी आज त्याचं काम करणार आहे म्हणजे मी आज व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करणार आहे या व्हिडिओचं कारण सुशांतचा आवडता विषय आहे त्याच्यामुळे तो व्हिडिओमधून तुमच्याशी गप्पा मारणार आहे मी आता गाडी चालवतोय आहे हाच माझा आवडीचा विषय आजच्या या व्हिडिओ मध्ये आम्ही माझा एक मित्र आहे राज म्हणून आम्ही त्याच्या घरी चाललेलो आहोत त्याने एक नवीन गाडी घेतलेली आहे त्या गाडीची टेस्ट ड्राईव्ह करायला आणि हा व्हिडिओ त्या गाडीबद्दल आहे तुम्हाला सगळ्यांनाच आवडेल सरप्राईज चला बघूया आपण कुठची गाडी आहे ती मित्राची गाडी बघण्याकरता सुशांत एवढा झाला झालाय की तो स्पीड लिमिट जे आहे रस्त्याचं ते क्रॉस करून फास्ट चालला होता आणि तेवढ्यात ते, ते एका दुसऱ्या गाडीने आम्हाला ओव्हरटेक केलं आणि ओव्हरटेक करून जी गाडी गेली तिला पोलिसांनी पकडलं नाहीतर आज आमचाच नंबर होता तिकीट मिळण्याचा पहिलं तिकीट मिळालं असत हो आतापर्यंत आम्हाला एकही अजून फाईन आम्ही भरलेला नाहीये गाडी चालवताना तर आज कदाचित भरावा लागला असता पण आम्ही वाचलो ज्यांनी ओव्हरटेक केलं होतं त्याच्यामुळे या युएस मधल्या अननोन रस्त्यांवर आम्ही ज्याच्यामुळे जातो हो तो मॅप गाडीत आणि आता फक्त पंधरा मिनिटं राहिलेली आहेत ती गाडी बघण्याकरता तुम्हाला पॉइंट आठ मैल एक मैलावर आलेलो आहोत आपण आणि हा आहे गाडीच्या समोर असलेला नेव्हिगेशन मधला मॅप कळत आहे का कुठून टर्न घ्यायचा आहे आणि काय करायचंय फायनली आपण पोचलेलो आहोत आमच्या डेस्टिनेशनला आणि ती कार बघायला सुशांत ऑब्व्हियसली त्याला खूपच हौस असल्यामुळे धावत पुढे गेलेला आहे कार बघण्यासाठी आणि तुम्हाला पण बघायची आता ती कार आणि ही आहे कार आपली नो आय एम नॉट किडिंग नाही समजलं कुठली आहे बघूया जवळ आता इट्स अ टेस्ला बऱ्याच वेळेस बऱ्याच जणांनी मला सांगितलं होतं चॅनलवर टेस्ला कार दाखवा आणि ती बघण्याकरता आज आपण आलेलो आहोत सुशांतच्या चा मित्राच्या घरी आणि आता सुशांत ओळख करून देईल त्याची सो स्टेट So, सो मित्रो जस आम्ही सांगितलं होतं हा माझा मित्र राज आणि ही त्याची गाडी टेस्ला आज पूर्ण राज आपल्याला एक्सप्लेन करणार आहे टेस्ला का। जेवढं काही त्याने राजने आता सांगितलं मला व्हिडिओ चालू होण्याच्या अगोदर कि टेस्ला कार म्हणजे लहानपणी तू जर रिमोटची खेळण्यातली गाडी चालवली असेल तिचं हे अपग्रेडेड वर्जन आहे मोठ ह्याच्यामध्ये जे ओरिजिनल आहे एका माणसाने लहानपणी रिमोटची कार चालवताना पाहिलेलं स्वप्न की फ्युचर मध्ये माझी गाडी अशी असली पाहिजे तर ती कशी असेल तर त्याचं हे जिवंत स्वरूप आहे राज मे पुण्यात येतो कार इसका रिमोट आपला फोन ऍप्लिकेशन आहे yes. तो ये गाडी पुरी की पुरी फोन ऍप्लिकेशन आहे यू कॅन ऑपरेट इट आय कॅन ऑपरेट इट बट आय हॅव टू बी इन द ड्रायव्हर सीट drive it and legally by law i am required to sit in the driver's seat so this is the car key it's in the shape of the small toy car most of the car remotes nowadays have these features that you press one button it opens the trunk yeah it will unlock it yeah. centrally unlock lock it first of all there's no engine in the car so the front oh, trunk a... is also a trunk there is nothing inside oh, oh so we we'll start from there yeah Can so this i press wow. this top of the car or from the, the front, uh, front okay. of the car, that's it. and you will see this will open. Oh, nice! Uh, and uh, it is a storage. <laughs> oh. So, that's nice. Great. So, as you can see, there is no so car without engine. Car without engine, yes. So, as there is no engine, there is a battery and the motor. So, the motors are connected to the battery, and the motors are connected to the wheels. बैटरी बैटरी विल सेंड द एनर्जी टू द मोटर्स द मोटर व्हील दू नीड इज द्वाल वाइपर फ्लुड एंड अदरवाइज देर इज नो मेंस इन दार इज नो ऑयल चेंज रिक्वाड इज नो इंज गाड़ी का शेप चेंज करो तो उसकी एफिशियंसी बढ़ जाती है माइलेज yeah. Yeah. बढ़ जाती है yeah.

वो पहचान लेती है गाड़ी की ये चाबी नजदीक आ रही है मतलब ड्राइवर नज़दीक आ रहा है तो इट विल ऑटोमेटिकली बी रेडी फॉर द ड्राइवर द, जब द, गाड़ी को मैं खोलूंगा और अंदर बैठूंगा तो वो ऑटोमेटिकली पहचानती है कि इसकी दो दो चाबी है एक मेरी और एक मेरी वाइफ की तो मेरा प्रोफाइल क्या है कि मैंने मेरा वजन क्या है जैसे मैं सीट पर बैठूंगा तो मेरे वजन के हिसाब से उसको पता है कि मैं आया हूँ मेरी वाइफ नहीं है तो वो इस हिसाब से मेरा मिरर का सेटिंग सेट कर देगी गाड़ी गाड़ी nice. गाड़ी की सीट और स्टेयरिंग कितना दूर रहना चाहिए तो वो भी मैंने ऑलरेडी उसको बोल दिया हुआ है तो एडजस्टमेंट यस प्रोफाइल यूजर प्रोफाइल उसने सेट किया हुआ है तो वो अपने आप सेट कर देगी आता गाडीच मेन पार्ट मोबाईल आहे आपल्याला सगळी गाडी ऑपरेट मोबाईल थ्रू करून दाखवस्टिक ओके सर दिस इज द कार डिटेल्स स्क्रीन इट शोज द स्टेटस ऑफ द कार It इज so, okay. mm -hmm. parked How many माइल्स इज रिमेनिंग इन द बॅटरी लाईक how फार इट कॅन गो अच्छा ये गाड़ी का नाम है ऊपर और फिर तीन ऑप्शन है गाड़ी का एसी चालू कर सकते हैं या तो हीटर चालू कर सकते हैं यहाँ से ओके। फैन का आइकॉन है फिर ये चाबी का आइकॉन है मतलब गाड़ी का इग्निशन आप चालू कर सकते हो इग्निशन है ही नहीं बैटरी है पर चालू कर सकते हो और अगर गाड़ी को सिर्फ अनलॉक करना है अंदर कुछ काम है खोल के कुछ लेना है तो आप ये यहाँ से कर सकते हो एक मिनट इग्निशन के बारे में तुमने मुझे कुछ और एक अच्छा एग्जाम्पल दिया हाँ। था जैसे तो इग्निशन का ये फीचर ये है कि मान लो कि मेरी गाड़ी लॉक है और मैं इंडिया में हूँ और मेरा फ्रेंड इधर आया हुआ है मेरे घर पे और उसको मेरी गाड़ी चाहिए ओके। उसको लेके जानी है कहीं पे अच्छा, जैसे और उसके पास चाबी नहीं है जो चाबी है ये ये उसके पास नहीं है तो ये बटन दबा के मैं गाड़ी को चालू कर सकता हूँ

हाय भूमिका हाय सो आर यू एंजॉयिंग दिस टेस्ला न्यू कार यस बहुत ज्यादा इसको पसंद करती हूं हालांकि ये मेरे बर्थडे का गिफ्ट था लेकिन मैं चाहती हूं कि ये ही हमेशा यूज करें इसका सिर्फ एक रीजन है लेट मी शो यू ओके ये जो एप्लीकेशन जो टेस्ला का है वो मैं अपने फोन में भी रख सकती हूं अच्छा ओके सो द एडवांटेज ये है कि इसमें एक लोकेशन करके एक फीचर है हम्म <laughs> हम्म अगर आप लोकेशन को क्लिक करोगे ना तो आपकी गाड़ी कहीं पे भी घूम रही है ना वो आपको दिखेगा मतलब okay. मैं हमेशा नजर से सिक्योरिटी ऑफिस जाके कहीं और नहीं ऑफिस बोल के कहीं और नहीं जा सकता सो हमेशा आई सजेस्ट टेस्ला लो और अपने पति को यूज करने दो <laughs> और उस पर नजर रखो अगर बहुत टाइट जगह है जहाँ पे आपने पार्क किया है तो बाहर निकालने में दरवाजा खोलने में तकलीफ हो रही है तो आप पहले उतर जाओ फिर गाड़ी को अपने आप अंदर पार्क करने दो तो अभी मैं यहाँ से बटन दबाऊंगा तो वहाँ पे आप देख सकते हो कि वो गाड़ी अपने आप चालू हो जाएगी गाड़ी के अंदर कोई बैठा नहीं है गाड़ी आत को ही बसले नहीं है आड़ी गाड़ी चलती है तो रिमोट मोय तो so, जब तक मैं बटन को पकड़ के रखूंगा तब तक वो चलती रहेगी या okay. उसको कुछ आ, आएगा तो वो रुक जाएगी अभी मैं उसको रिवर्स कर सकता हूँ अभी तो अपनी वापस अपनी जगह पे जा रही ओके आणखीनही बरेच फीचर्स जे आहेत मोबाईल थ्रू म्हणजे गाडीतलं तापमान आपण कंट्रोल करू शकतो उन्हाळ्यामध्ये आपण गाडीमध्ये बसायच्या अगोदर गाडी थंड करू शकतो तसंच हिवाळ्यामध्ये इथे गाडीमध्ये बसायच्या अगोदर गाडी आपण वॉर्म करून ठेवू शकतो आय कॅन हॉंग आय कॅन आय कॅन टर्न ऑन द ओके आता आपण गाडी प्रत्यक्ष आतमधून बघतो टेस्ला आता अपन आत बसलो टेस्ला गाड़ी का इकड़ तुम्हारा डैशबोर्ड दसेल का ही है फ्त स्क्रीन है स्क्रीन एवरी तो मोटी स्क्रीन है बोठा टैब लवला है सो yes. so आ, ये दो कंप्यूटर है ये कंप्यूटर है अलग ये कंप्यूटर है जो गाड़ी के सब ये दिखाता है गाड़ी, गाड़ी में स्पीड वो सब, दिखा सब दिखाता है ये सब दिखाता है एंड ये जो है ये अपने को पूरे बाकी के ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे नेविगेशन नेविगेशन एंड म्यूजिक कार का पिक्चर है तो मैं ये क्लिक करेगा mm -hmm. तो इट शोज ऑल द ऑप्शन ऐप मध्य जे फीचर्स है मोबाइल ऐप मध्य जो फीचर्स फीचर, फीचर, या स्क्रीन फीचर तो यहाँ से फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये सनरूफ को सकता हूँ जैसे मैं यहाँ से ऐसा किया तो ये ओपन ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा ओहो एंड इफ आई ऑब्वियसली क्लोज इट देन आई कैन क्लोज इट इट इज टू हॉट सो वी विल क्लोज इट एसी चालू है <laughs> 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 फिर ये जो है सॉफ्टवेयर तो ये सॉफ्टवेयर गाड़ी का जैसे आपका फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट आता है hmm. तो दिस कार इज ऑलवेज कनेक्टेड यहां पे आप देख सकते हैं एलटी ही है <laughs> मोबाईल जसा आपण नेहमी अपडेट्स येत असतात आणि आपण अपग्रेड करत असतो सेम तसंच कन्सेप्ट या गाडीसाठी पण वापरलेलं आहे ज्याच्यामध्ये हार्डवेअर फिक्स झालेलं आहे म्हणजे मेकॅनिकल पार्ट आणि जे अपग्रेडेशन्स आणायचे आहेत किंवा नवीन फीचर्स आणायचे आहेत तर सॉफ्टवेअर अपडेट हे नाही सतत ते पाठवत असतात आणि त्याच्यावरना वेगवेगळे -वे फीचर्स अपडेट होतात इसमे बी बॅटरी पॅक होता है कार का वो गाडी के सीट के नीचे है हमारे हम जो उसके नीचे है ओके तो लाइक दिस दिस इज द एग्जाम्पल हाउ इट इज ये गाड़ी का फ्रंट है ये बैक है तो, तो ये, ये, सीट के, ये सीट के चारो व्हील के बीच में बैटरी है बड़ी वाली। अच्छा, तो, तो ये बैटरी का अभी आपको दिखा रहा है कि तो कि माइलेज देती है गाड़ी करीबन 400 किलोमीटर तो अभी आप देख सकते मेरे पास अभी भी 300 किलोमीटर का रेंज है ओके एक चार्ज फुल चार्ज हंड्रेड परसेंट चार्ज में चार किलोमीटर फिर यहाँ पे जो है ऑप्शन इज ऑल्सो वेरी गुड स्मार्ट ऑप्शन स्मार्ट चार्जिंग मान लो कि मैं 6 बजे घर को आया शाम को hmm. लेकिन रात को बारह बजे के बाद मेरी मेरे घर की जो इलेक्ट्रिसिटी कंपनी है मेरे hmm. टाउनशिप की hmm. मेरे सिटी की राइट right? hmm. तो वो रात को बारह बजे के बाद मेरे को डिस्काउंट रेट देती है इलेक्ट्रिसिटी यूज hmm. करने के लिए hmm. Hmm. तो आई कैन टेल ओवर हियर टू कार मैं छः बजे शाम को प्लग इन भले कर दूँ पर तू तो चार्जिंग चालू मत कर hmm. Oh, रात को, को बजे के बाद ही चार्जिंग चालू का। oh, oh, oh. तो मैं ऑन कर दू और इधर टाइम दे दू इसको बजे बजे फिर दुसरा ऑप्शन पे एक है, नेविगेशन। तो नेविगेशन मुळात ही बॅटरी ऑपरेटेड कार असल्यामुळे ह्याच्यामध्ये नॉर्मल गाड्यांसारखं पेट्रोल डिझेल वगैरे काहीच नाही आहे तर ह्याच्या नॅव्हिगेशनचं फीचर असं आहे की जो काही रूट आपण देऊ त्या रूट बरोबर -बर तो म्हणजे तो मॅप मध्ये तो दाखवतोच की कुठचा रस्ता आहे वगैरे पण त्या रस्त्यावरती तो त्याचे चार्जिंग पॉइंट दाखवतो म्हणजे गाडीची बॅटरी चार्ज करण्यासाठी जसं पेट्रोलच्या गाडीसाठी पेट्रोल पंप आहे तसं गाडीची बॅटरी चार्ज करण्यासाठी चार्जिंग पॉइंट्स अवेलेबल आहेत दन त्या चार्जिंग पॉइंटला सुपर चार्जर म्हटलं जातं कि सुपर चार्जर याच्यासाठी की ते पंचवीस मिनिटामध्ये किंवा तीस मिनिटामध्ये आवश्यक असलेलं गाडी चार्ज तेवढी करून ती बॅटरी चार्ज करत गाडीची ऑलरेडी प्लॅन हो गया आम्ही न्यू जर्सी टू फ्लोरिडा असा रोड मॅप टाकलेला होता आणि तसं टेस्लाने त्याच्या मॅप मध्ये रोड मॅप दाखवला त्याच्यामध्ये वेगवेगळे चार्जिंग स्टेशन किती किती अंतरावरती मला गाडी चार्ज करायला लागतील कुठे कुठे असतील हे त्याने दाखवलं दुसरी वैशिष्ट्य म्हणजे गाडी सतत तुमच्या बॅटरीची कॅपॅसिटी म्हणजे किती चार्ज आहे आणि तुम्ही कितक्या स्पीडने चाललेला आहात तुमच्या डिस्टन्सवर हे सतत कॅल्क्युलेट करत असते आणि त्या हिशोबाने पण ती दाखवते की तुम्हाला तुमचं पहिलं चार्ज करायचं जे आहे त्याच्यासाठी तुम्हाला साधारण तुमच्या गाडीचा स्पीड किती असला पाहिजे सध्याच्या चार्ज बॅटरीच्या अनुसार म्हणजे तुम्ही तिथे त्या जेवढी चार्ज आहे त्याच्यामध्ये तुम्ही तिथे शकता so, कितने सुपर चार्जर्स पॉइंट है यू एस मे यस तो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ गूगल मैप्स ओनली इज नॉट स्पेसिफिक टेस्ला मॅप ओके द ओनली एक स्पेशल चीज टेस्ला वालों ने की है the, हाँ, icon, uh, हु. तो जैसे मैंने क्लिक किया तो उसको पता है कि मैं गाड़ी को चार्ज करने के लिए जगह ढूंढ रहा ढूंढ रहा हूं। yes. तो उसने मेरे नजदीक में जितने भी ऑप्शन है वो मुझे दिखा दिए तो अगर मैंने ए पे क्लिक किया तो वो मुझे दिखा रहा है उसका एड्रेस चौदह किलोमीटर दूर है और वहां पे दस गैस पेट्रोल पंप के जैसे पंप होते हैं okay. यहाँ पे उसको स्टॉल बोलते हैं दस स्टॉल होते हैं तो दस गाड़ी एक साथ चार्ज हो सकती है <laughs> तो उसमें से पांच फ्री uh, है पांच ऑलरेडी बुक्ड है मतलब okay. तो पांच गाड़ी ऑलरेडी वहाँ पे है oh. <laughs> तो अगर मैं यहाँ से वहाँ पे जा रहा हूँ तो भी मैं पहले से जान सकता हूँ की वो फुल है हाउसफुल है की खाली है क्योंकि <laughs> यहाँ पे आप देख सकते हो पांच लाइन है बाकी <laughs> yeah. के पांच ग्रे है उसने ये दिखाया है रेट दैट इज मिनिमम वन डॉलर पर मिनट चार्जिंग रेट यस वेरी गुड क्वेश्चन तो यहाँ पे डॉलर पर मिनट इज द पेनल्टी इफ यू लीव योर कार आफ्टर इट इज फुली चार्ज्ड अभी ये क्या है कि अगर मान लो मेरा गाड़ी फुल हंड्रेड परसेंट हो गया और मैं शॉपिंग कर रहा हूँ मैं खाना खा रहा हूँ तो किसी और का चार्जिंग नहीं हो रहा है बिकॉज आई एम ब्लॉकिंग द स्टॉप स्पॉट तो मुझे वो पेनल्टी दे रहा है और मेरे को पहले वो फोन में नोटिफिकेशन आएगा हाँ। कि आपका गाड़ी अभी एटी परसेंट हो गया हंड्रेड परसेंट पे मैसेज आएगा फिर वापिस मैसेज आएगा, आएगा कि अभी आपको पेनल्टी लगना चालू हो गया है आप गाड़ी हटा लो अच्छा। नहीं हटाएंगे तो आपको हर मिनट का एक डॉलर आपको पेनल्टी तो पूरे यूएस के मैप में आप देख सकते हो कि ज्यादा जहाँ पे ज्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे ज्यादा चार्जिंग स्टेशन है और न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया और न्यूयॉर्क साइड ज्यादा लोग रहते हैं तो वहाँ पे ज्यादा है फिर अभी हम जाएंगे यूरोप के साइड तो ये यूरोप आ गया ये पूरा देखो यूरोप फिर हम जाएंगे लेफ्ट साइड और जाएंगे तो ये दुबई आ गया सॉरी इसराइल आ गया और ये दुबई आ गया है दुबई में भी बहुत सारे तीन चार है वहाँ पे ओके फिर इंडिया में नहीं है ऑब्वियसली ये इंडिया आ गया चाइना में बहुत सारे है सेकंड लार्जेस्ट बंदर है यूएस के yeah. बाहर टेस्ला ने एक ही जगह पे अभी फैक्ट्री खोली है वो चाइना में, में yeah. और चाइना में बहुत कस्टमर की डिमांड है तो mm -hmm. वहाँ पे अभी वो खोल रही है mm -hmm -hmm. और साउथ कोरिया में भी बहुत सारे हैं, जापान में, में भी में बहुत सारे सो दिस बेसिकली इज द फुल मैप ऑफ ऑल द सुपर चार्जर इन द होल वर्ल्ड and this also shows where tesla has their presence parna yes. so, तू मला या पूर्ण गाडीवरती दाखव आता ह्याला तर पेट्रोल पंपच हे नाहीये म्हणजे पेट्रोल टँक नाहीये त्याच्यामुळे ह्याला आपण जिथून पेट्रोल भरतो तसं तर पॉइंट नाही पण मग ह्याला ह्याचा चार्जिंग पॉइंट कुठे आहे या गाडीवर हा म्हणजे चार्जिंग स्टेशनला गेल्यावर म्हणजे बाहेरच असणार कुठेतरी पूर्ण इथून जनरली आपल्या पेट्रोलची टाकी इथे असते आपण इथून ओपन इथं काहीच नाही आहे पेट्रोल नाहीये पेट्रोल नाही डिझेल नाही कसलीच गाडी

cable okay. it comes with uh, the car it right. is a tesla's Tesla. charging cable mm -hmm. and uh, you just go and plug it in so the blue or the sky blue is uh, it means that it is ready for you to start charging mm -hmm. you plug it in mm -hmm. it changes to dark oh, blue yeah. and then it will change to green mm -hmm. and the dark blue means it is preparing to start charging okay. and the green means that it is started charging फुल चार्ज आवर सो आपण घरी मोबाईल फोन असा चार्ज करतो इथे ही अख्खी गाडीच अशी चार्ज केली जाते अर्थात गाडीच्या आतली बॅटरी सो हाय राज अँड भूमिका द प्राउड ओनर्स ऑफ दिस कार आप मॅक्सिमम कितने घंटे चलाई है ये कार और मॅक्सिमम

रूट सिक्सटी सिक्स इज द मदर ऑफ ऑल हाईवेज इन इन द यूनाइटेड स्टेट और बहुत सारे हाईवे है हाईवे सिस्टम है उसको बनाया उससे पहले एक ही हाईवे था जो बहुत इम्पॉर्टेंट था बिकॉज ऑफ बिजनेस राउट सब ट्रेवल उसी पर करते थे तो हमने वो पर्टिकुलर हाईवे को पकड़ के रखा था फॉलो किया था एंड दैट्स व्हाई वी गॉट दिस टी-शर्ट्स फ्रॉम दैट प्लेस ओके दैट्स अ नाइस थिंग एंड भूमिका अब भी चलाती हो कार हां मैं भी चला लेती हूं बहुत ही तो, तो राज तो हमने देखा बहुत पैशनेट है टेस्ला के बारे में आपको कैसी लगी कार मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगती है बिकॉज uh, कुछ चीज या लाइक like, इंडिया में मैं थी तो वहां पे ड्राइव करती थी बट यहां आने के बाद इंडिया में कभी तुम फोर्टी किलोमीटर पर आवर से ज्यादा कभी सिटी के अंदर कभी ड्राइव करोगे नहीं mm. और इंटर सिटी में दूसरी सिटी कभी मैं गई नहीं थी mm. तो यहाँ आके मैंने नॉर्मली जब ड्राइविंग करना शुरू किया तो यहाँ पे नॉर्मली हाईवे पे 60, 65 माइल्स पर आवर ड्राइव करते हैं लोग इज अराउंड 95 किलोमीटर किलोमीटर पर आवर जो मेरे लिए बहुत ज्यादा था पास yeah. इस गाड़ी में बहुत अच्छी चीज ये है कि जब तुम ड्राइव कर रहे हो एंड लेन चेंज करनी है जब लोग हंड्रेड एंड टू किलोमीटर या उससे ज्यादा एक्चुअली स्पीड पे चल रहे लोग mm -hmm. तो मैं गाड़ी को सिर्फ बोल देती हूँ की टर्न लेफ्ट या तो मर्ज इन टू राइट वो खुद ही अपने आप डिस्टेंस और वो सब कैलकुलेट करके वो खुद ही मेरे लिए विच इज वेरी अमेजिंग थिंग राइटिंग या और दूसरी चीज जब न्यूयॉर्क सिटी में अगर आप जाओगे तो hmm. मुंबई की जरा बम्फर टू बम्फर कई बार ट्रैफिक होता है एंड hmm. uh, गाड़ियों गाड़ियों के बीच में लाइक फुटपाथ के पास जो पैदल पार्क की होती है गाड़ी hmm. तो वहाँ पे इतना डिस्टेंस नहीं रहता न्यूयॉर्क सिटी में जब मुझे पैदल पार्किंग करनी पड़ती तो बहुत मेरे लिए वो बहुत नॉक रेकिंग रहता है <laughs> लेकिन टेस्ला डेट फॉर मी मीयर्स मुझे सिर्फ एक स्विच दबानी है वो अपने आप ही पैदल पार्क कर देगी और मुझे खुश नहीं करना देगी वो कितना भी वो टाइट स्पॉट है टेस्ला करेगी मैं नहीं कर पाऊंगी बट टेस्ला कर देगी यस yes, अभी इसके अलावा पैरेलल पार्किंग के अलावा और भी एक टाइप का पार्किंग है hmm. इसको परपेंडिकुलर पार्किंग बोलते हैं yes. जैसे अगर रोड ऐसा है आपको तो ऐसे पार्क करना है hmm. तो कैसे करेगी वो अभी हम वो देखते हैं sure. See, it is checking everything, and now it is again yes. going to go front. <laughs> Auto park complete. Okay, so, now we are going to show how the car can change the lanes. Okay. So, on the screen, you can see a steering wheel icon next to the 4950 number. Yes. That steering wheel icon is telling us that the car can drive on its own. Okay. So, I press the button, it will turn blue. So, then the car is driving if it is blue. Okay. So, I yes. have taken my fit out, I am not holding it. Right. बाप रे किती नवीन गोष्टी समजल्या मला आज मला वाटलं गाडीचा व्हिडिओ तो फार तर फार पंधरा ते वीस मिनिटाचा राज या गाडी बद्दल पूर्ण दिवस बोलू शकतो आणि खरच त्या दिवशी जवळजवळ चार ते पाच तास राज आम्हाला टेस्ला बद्दल सांगत होता हे सगळ्याच्या या व्हिडिओ मध्ये आम्हाला कव्हर करता आलं नाही त्याच्यामुळे आम्ही एक दुसरा व्हिडिओ बनवलाय ज्याच्यामध्ये फक्त राज बोलतोय या गाडीबद्दल आम्ही काही विचारलेल्या प्रश्नांची उत्तर होतो देतोय तर तुम्हाला पण इंटरेस्ट असेल तर तुम्ही तो पुढचा व्हिडिओ बघू शकता प्लस राजने एक ऍडिशनल इन्फॉर्मेशन अशी दिलेली आहे की त्याच्याकडे ऑलरेडी टेस्टला असल्यामुळे जर कोणाला नवीन टेस्टला घ्यायची असेल हा व्हिडिओ बघून किंवा कोणालाही तर त्यांनी त्याचा रेफरन्स द्यावा जेणेकरून घेणाऱ्याला काही बेनिफिट्स मिळतील राजचा रेफरन्सचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दे दिलेली आहे मला तर ही गाडी फार आवडली आहे त्यात असलेल्या टेक्नॉलॉजीमुळे आणि मी अपर्णाला हेच म्हणत होतो की शंभरावा व्हिडिओ काहीतरी वेगळा असला जो या गाड़ी चा असेल तरी हा शेवट नहीं है। से अजुन से काही शेवटचा तुम्ही सुचवलेले तुमच्या सगळ्यांच्या मदतीमुळे हे शंभर व्हिडिओ पूर्ण झालेत त्यामुळे हा चॅनल बघत राहा हा व्हिडिओ आणि आधीचा व्हिडिओ जर आवडले असतील तर चॅनलला सबस्क्राईब करा सबस्क्राईब केलंच असेल तर ह्या व्हिडिओला लाईक करा आणि हे व्हिडिओ जर तुम्हाला आवडत असतील तर आपल्या मित्रमैत्रिणींबरोबर शेअर करा त्याच्यामुळे भेटूया पुढच्या शुक्रवारी एकशे एकाव्या व्हिडिओसहित संध्याकाळी पाच वाजता भारतीय वेळेप्रमाणे अच्छा